दोस्तों आज का वीडियो डाबर हनीटस कफ सिरप के बारे में है। बच्चे और बड़े सभी लोग ले सकते हैं। डोज को बच्चों और बड़ों के अनुसार कम या ज़्यादा कर लेना है। हर्बल है, मैन्युफैक्चरिंग में केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं हुआ है, इसीलिए साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं है। पीने से सेडेशन नहीं होता है, नींद नहीं आती है। इसमें डाले गए इंग्रेडिएंट्स शहद, तुलसी, सौंठ और बनास्पा सर्दी, सूखी खांसी और गले में होने वाली खराश को ठीक करते हैं। विश्वास है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। थैंक यू सो मच।